तो हाँ, आज मैं बताने वाला हूँ कुछ सुपर बाइक का माइलेज। तो चलो देखते हैं ये सुपर बाइक माइलेज कितना का देती हैं। नंबर 5 पर है होंडा CBR 1000 RR। ये एवरेज निकाल के देगी ऑलमोस्ट 18 kmpl का। नंबर 4 पर है MT10। ये प्रोवाइड कराती है 15 kmpl का माइलेज। नंबर 3 पर है G900। इसमें डालोगे 1 लीटर तो ये चलेगी पूरा 16 किलोमीटर। नेक्स्ट है कावासाकी ZH2 जो 1 लीटर में 12 किलोमीटर चलेगी। नंबर 1 वाली बाइक देखने से पहले कमेंट सेक्शन में जय श्री राम जरूर से लिख देना और चैनल को भी याद से सब्सक्राइब कर देना। नंबर 1 पर है अपनी M1000 RR जो कि माइलेज देगी 15 kmpl का। बाकी आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है कमेंट में बताओ।